हाय एवरीवन, वेलकम टू आवर चैनल। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक और शेयर भी ज़रूर करें। आज हम इस वीडियो में जानेंगे वायरल थ्रोट इन्फेक्शन के बारे में। अगर वायरल के चलते गले में हो गया है इन्फेक्शन तो अपनाइए ये 5 घरेलू उपाय, जल्द ही आपको मिलेगा आराम। ज़्यादातर लोगों को गले का इन्फेक्शन होने के पीछे सबसे बड़ा कारण होता है वायरल। मौसम बदलने के साथ वायरल होने की पॉसिबिलिटी बढ़ जाती है, जिसके कारण लोगों को सर्दी, जुकाम और गले में दर्द जैसी प्रॉब्लम हो सकती है। इसका ये मतलब भी हो सकता है कि अगर किसी को गले का इन्फेक्शन हुआ है तो वो दूसरों को भी बीमार बना सकता है। इन्फेक्टेड व्यक्ति के छूने, खांसने और छींकने से दूसरे व्यक्ति को भी वायरल थ्रोट इन्फेक्शन हो सकता है। वायरल थ्रोट इन्फेक्शन को आसानी से मैनेज किया जा सकता है। ऐसे कई घरेलू उपाय हैं जिनके जरिए वायरल थ्रोट इन्फेक्शन को आसानी से ठीक किया जा सकता है। हालांकि अगर आपको इन घरेलू उपायों से भी राहत ना मिले तो आपको ENT स्पेशलिस्ट से ज़रूर सलाह लेनी चाहिए। अगर आप भी वायरल थ्रोट इन्फेक्शन से परेशान हैं और दवा नहीं लेना चाहते हैं तो आप इन 5 तरीकों से इसे ठीक कर सकते हैं। तो चलिए जानते हैं वो कौन से तरीके हैं। पहला तो है गरारे करें। वायरल थ्रोट इन्फेक्शन को ठीक करने के सबसे पुराना और प्रभावी तरीका है गरारे करना। इसके लिए आपको 200 ml पानी में 1 चम्मच नमक मिलाना है और पानी को गर्म करना है। जब पानी हल्का गर्म हो जाए तो थोड़ा सा पानी अपने मुंह में ले लें और उससे गरारे करें। ध्यान रखें कि नमक और पानी का ये मिश्रण आपके गले में ही जाए और ये आपके पेट में ना पहुंचे। 5 मिनट तक गरारे करने के बाद कुल्ला कर दे और 2 मिनट के बाद फिर से इसे शुरू करें। मेक श्योर कि पानी हल्का गर्म हो। बाद में है गर्म दूध और हल्दी। कई माँ अपने बच्चों को वायरल के कारण गले के इन्फेक्शन के उपचार में हल्दी वाला दूध देती है। ये दूध रात को सोते वक्त लेना बहुत ही अच्छा होता है। हल्दी में कई एंटी माइक्रोबायल गुण होते हैं जो वायरस को दूर करने में हेल्प करते हैं। तीसरा है भाप लेना। वायरल थ्रोट इन्फेक्शन से निपटने का और एक आसान तरीका है भाप लेना। पानी में नीलगिरी का तेल मिलाएं और उसे उबालें। जब पानी में बुलबुले आना शुरू हो जाए तो अपना चेहरा उसके करीब ले जाए और ऊपर से ढक ले। गर्म पानी के पतीले को सूखे तौलिए से लपेट ले और भाप लेना शुरू कर दे। ये प्रोसेस कुछ लोगों के लिए ठीक नहीं होती है क्योंकि भाप लेने से बहुत लोगों को पसीना आने लगता है। आपको कम से कम 5 मिनट के लिए भाप लेनी चाहिए। एक बार भाप लेने के बाद आपको ठंडा पानी या कोल्ड ड्रिंक नहीं लेनी चाहिए क्योंकि ऐसा करने से आपका इन्फेक्शन और बढ़ जाएगा और आप गंभीर रूप से बीमार हो जाएंगे। बाद में है धूम्रपान ना करें। अगर आप धूम्रपान करते हैं तो ऐसा थोड़े दिन के लिए बंद कर दें। वायरल थ्रोट इन्फेक्शन होने पर धूम्रपान इसकी गंभीरता को और बढ़ा देता है, इसलिए जितना हो सके उतना ही धूम्रपान से दूर रहें। और लास्ट में है बहुत सारा पानी पिएं। यह आपको सुनने में थोड़ा अजीब सा लग सकता है, लेकिन वायरल थ्रोट इन्फेक्शन को बहुत सारा गर्म पानी पीकर ठीक किया जा सकता है। पानी का गर्म तापमान वायरस को दूर करने में हेल्प करता है और तरलता आपकी बॉडी को हाइड्रेट रखने का भी काम करती है। गले में इन्फेक्शन हो जाए तो आप गर्म चाय, कॉफी पी सकते हैं। सो फ्रेंड्स, इन घरेलू उपायों से आप अपना थ्रोट इन्फेक्शन दूर कर सकते हो। अगर आपको थ्रोट इन्फेक्शन में कुछ ज़्यादा प्रॉब्लम है तो आप डॉक्टर की सलाह ज़रूर लें। आज का हमारा वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट करके बताएं। हमारे वीडियो को लाइक और शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर करें। थैंक्स फॉर वॉचिंग।